Good evening, ladies and gentlemen. My name is Mihir Joshi, and this is the MJ Show. Aaj, aaj kuch alag hai. I like this. I like this look. Do you guys like it? Tell me what you think. Got these new frames again. Zero power, blue light cutting glasses by a brand called IntelliLens. Not promoted. I'm not. It's not a paid mention that I'm making. But I really love these, and the whole idea of these is. When people like us, you know, आजकल सब लोग वही कर रहे हैं, घर पे बैठे हैं, फोन पे है, so all this blue light that we get on our eyes, it kind of reduces the strain on our eyes. That's why I'm wearing these. I like this, and there's another really cool thing I want to show you guys. I don't know if you saw this. I put up a picture of this a few days ago on my story. Check this out. Boom. How cool is that? Now I know you're seeing it reversed because of the, you know, mirror effect of Instagram live, but that's my logo on my mask. I hope everybody is wearing a mask when they're stepping out of the house, because things are not all that great even now. You need to be taking care of yourself, and you need to be doing the social distancing thing that everybody's been telling you to do for all these months. So make sure you keep your social distancing on, wash your hands, wear your mask every time you're stepping out. Oh, by the way, if you're wondering about that mask that I have, they've not just got that, they've got some really cool things like this Superman mask, and they know I'm a big Superman fan. So this brand sent it to me. It's a brand called The Bleed India. You can look them up on Instagram and go pick up some masks from them. And the best thing that they are doing is for every one mask you buy, they give two masks free to an NGO, which then distributes the masks to people who need that, who can't afford to go out and buy 150 rupee masks. So you're doing a good thing when you are supporting and buying stuff from these guys. Again, not a paid mention, not promoting them, but it's good to see a brand which is thinking for other people as well. Like, you know, they're making really good looking masks so that people like you and I, who can afford to spend 150 rupees, will go out and buy it. And every time we buy a mask, they give out two masks so that people who can't afford them can get them as well. Now, that being said, and all of this information having been given to you, let me tell you about my guest today on the MJ Show. Now, I have to admit, I discovered him and his music quite recently, but I was absolutely blown away by what I heard. I thought his songs were absolutely fantastic. I really, really loved the couple of songs that I heard of his, which were used in, which he sung for Bollywood films. And he recently did a song which had somebody who all of us love very, very much on it. Actually, it had a lot of artists, but somebody whom we love very much, for whom we've got prayers happening right now, for whom we just want everything good to happen. So you know what, instead of giving you such ambiguous, mysterious things, let me get him on the show. Main unko yahan pe add karta hu, and then let's find out a little bit more about everything that he's up to. So ladies and gentlemen, the MJ Show, the supremely talented Jasim Sharma. Internet. And here he is. Hi Jasim, kaise ho? Haan ji, haan ji sir, main acha hu, bataiye aap kaise hain bhai? मैं बहुत अच्छा हूँ. तुम्हें सुनाई दे रही है मेरी आवाज? यू गॉट योर हेडफोन्स ऑन, इसीलिए पूछ रहा हूँ. बिल्कुल बिल्कुल अच्छे से. एक्सीलेंट, सुपर. तो यार, फर्स्टली वेलकम टू द एमजे शो एंड कांग्रेचुलेशंस ऑन द रीसेंट रिलीज दैट यू हैव डन. बिफोर वी टॉक अबाउट एवरीथिंग, पहले क्या किया है, तुम्हारे गजलों के बारे में बात करने के पहले, तुम्हारे ओरिजिनल के बारे में बात करने के पहले, लेट्स टॉक अबाउट दिस सॉन्ग इन विच you had the great privilege of having one of our legends of the film industry on. Main baat kar raha hu Amitabh Bachchan saab, who is a very important part narrating the poetry in your song. To is gaane ke bare mein sabko batao yaar thoda, kaise hua ye? Bilkul, ye basically ye jo gaana गुजर जाएगा के बारे में जो हम अभी बात कर रहे हैं, तो ये हमने ऐसे, मेरे एक भाई हैं, बहुत ही मेरे अच्छे भाई हैं, वरुण गुप्ता भाई, तो उनका एक बार मुझे आया था कॉल के यार, देयर वाज सो मच नेगेटिविटी ऑल अराउंड थे, तो हम कुछ साथ में मिलके कुछ ऐसा गाना बनाते हैं कि कुछ लोगों को पॉजिटिव
किया जाए। तो बस वही था, तो वहीं से हमारा थॉट शुरू हुआ। तो जैसे ही मैंने कंपोज किया तो सिद्धांत भाई हैं जिन्होंने ये गाना लिखा है, सिद्धांत सिद्धार्थ कौशल कौशल, जी। हाँ, तो हम दोनों ने ऐसे ही वर्चुअली इस गाने को क्रैक किया। और जैसे ही वरुण भाई ने ये गाना बच्चन साहब को भेजा तो उनको ये अच्छा अच्छा लगा। तो धीरे धीरे क्या बस बात है। शुरू होते होते बस हम वही सोचते हैं कि ये जर्नी जो इस गाने के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग रही है। और बहुत ही हमने जिन जिन भी लेजेंडरी सिंगर्स को इस गाने के लिए अप्रोच किया, सबने बहुत ही प्यार के साथ सबने इस गाने में हमारा साथ दिया। चाहे सोनू जी हों, श्रेया जी हों, जितने भी बड़े बड़े इसमें नाम है, सबने बहुत प्यार से, सबने इसको बहुत प्यार से हमें ब्लेस किया अपनी आवाजों के साथ। और डेफिनेटली जब बच्चन साहब की डिवाइन और पावरफुल आवाज इसमें आई तो मतलब इट्स समथिंग एल्स। तो वी ऑल फेल्ट सो लकी एट दैट टाइम के हमने कैसे ये गाना सोचा था और इस गाने ने कैसे एक अलग अलग सा इस गाने ने रूप लिया। तो इस गाने का मैं तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ हमेशा वरुण गुप्ता जी का, क्योंकि उनका बहुत बड़ा एफर्ट है इसमें। और शिशिर भाई जिन्होंने इसका म्यूजिक म्यूजिक प्रोडक्शन किया है, जय वर्मा भाई जिन्होंने इसका वीडियो भी किया है, मतलब बहुत सारे लोगों का साथ है इस गाने में। और बस एंड वी एज ए टीम वी आर सो हैप्पी कि लोगों ने इस गाने को बहुत पसंद किया और बहुत प्यार से इस गाने को सुना। नहीं यार, बहुत ही सुंदर सा गाना है, और मैं चाहूंगा कि आप लोग जो अभी देख रहे हो इस हाँ वीडियो जी, को, जब ये वीडियो, ये एमजे शो का जो ये एपिसोड है, जब यूट्यूब पे जाएगा ऑन दी चैनल ऑफ एमजे शो, मैं आपको जैजन के चैनल का भी लिंक दे दूंगा, तो आप उसके चैनल को जाके सब्सक्राइब करें ताकि आप उसके नए गाने भी देख सके। और जी ये गाने का जो लिंक है वो भी मैं आपको दे दूंगा। मैं चाहूंगा कि जितने ज्यादा लोग हैं वो इस गाने को देखे और एडमायर करे, कितने अच्छे अच्छे बड़े बड़े लेजेंडरी सिंगर्स हैं जो साथ में आके जिन्होंने कुछ करने की कोशिश की है, लोगों को सपोर्ट करने के लिए, जो अंडर प्रिविलेज लोग हैं उन लोग के लिए थोड़ी कुछ मदद करने के लिए ये एक गाना बनाया गया है। तो मैं जरूर चाहूंगा कि आप सब उस गाने को देखो और जैजिम को जितना जितना प्यार दे सको उतना प्यार आप दो, बिकॉज आई थिंक इट्स फेनोमिनल दैट ही बिल्कुल हैज कम। सर, एंड सिद्धांत कौशल भी बहुत अच्छे, अभी मेरे दोस्त हो गए इन द लास्ट फ्यू डेज, एंड आई थिंक ही अच्छा, इज फेनोमिनल। सो उन्होंने जो लिखे हैं शब्द वो भी बहुत बहुत अच्छा, ही, बहुत अच्छा जरूर लिखा। उनको बारीकी से सुनिए, और बच्चन साहब की आवाज तो आप वो जो बोलते हैं, वो जो शब्द है वो आपको स्क्रीन पे भी दिखाई देंगे, तो यू कांट मिस दैट। इट्स अ ब्यूटिफुल सॉन्ग। यस तो भाई अभी ये इसके बारे में बात हो गई है, तो नाउ लेट्स टॉक अबाउट योर जर्नी। जैसे मैं हमेशा करता हूँ जब कोई मेरे शो पे पहली बार आता है, तो तुम्हारी म्यूजिकल जर्नी कैसे शुरू हुई? हाउ डिड यू गेट इनटू म्यूजिक? तुम तो एक गजल सिंगर हो, क्लासिकली ट्रेन्ड सिंगर हो, आई एम अज्यूमिंग, तो शुरुआत जी कब से हुई, कहाँ से हुई? जी बेसिकली जो मेरी म्यूजिकल जर्नी रही है वो बहुत इंटरेस्टिंग सी रही है, क्योंकि मुझे बचपन से ही गाने का बहुत शौक था। और मेरे फादर साहब का मैं हमेशा ही शुक्रिया करता हूँ, वो भी देख भी रहे हैं हमें, श्री नानक कनीर जी, क्योंकि उन्होंने मुझे बचपन में ही, मेरे गुरु जी थे श्री विजय सचदेवा जी, उनसे मुझे सिखवाने के लिए भेज दिया था उन्होंने। जब मैं वाह 4-5 साल का ही मैं था, मैंने तब से संगीत सीखना शुरू कर दिया था। और उससे भी अच्छी बात क्या हुई थी, हमारे जो गुरुजी थे उन्होंने हमारे घर पे ही अपनी एकेडमी शिफ्ट उन्होंने कर ली थी। अरे वाह, तो उसकी वजह से क्या हुआ, जब भी मैं स्कूल से आता था तो बस मैं बैग अपना रख के सीधा ऊपर, उनका फर्स्ट फ्लोर पे एकेडमी थी तो मैं वहां पे जाता था। और बस मतलब 4 बजे से लेके 12-1-2, मतलब रियाज भी उधर ही होता, मतलब जो भी सब कुछ उधर ही सब कुछ उनके सामने, तो मतलब 7-8 घंटे का रोज का रियाज होता था। और वो जो क्या बात जर्नी है। रही है वो बहुत ही अच्छी रही है। और उसके जब मेरे गुरुजी के इंतकाल के बाद मेरे सर हैं श्री सुनील सेठ जी, उनका भी मुझे बहुत साथ रहा है हमेशा, और आज तक भी वो मुझे गाइड करते हैं। लेकिन मेरी जर्नी में बहुत बड़ा रोल है उस्ताद गुलाम अली खान साहब का भी, क्योंकि वाह, जब पहली दफा मैंने उनको सुना था तो मेरा गजलों में इंटरेस्ट आया उनको। फिर जब मैंने उनको सुना, फिर मैंने जब मेहदी हसन खान साहब को सुना, फिर जगजीत सिंह जी को सुना, तो मुझे लगा कि यही एक ऐसा जॉनरे है जो मुझे, मतलब जो मेरी रूह के बहुत ही करीब है। तो मुझे हारमोनियम प्ले करने का भी बहुत शौक था, तो वो भी मैंने स्पेशली सीखा मेरे गुरुजी से। तो मतलब करते करते देन आई यूज्ड टू पार्टिसिपेट इन स्कूल कॉम्पिटिशंस, देन फिर उसके बाद जब यूथ फेस्टिवल्स होते थे कॉलेज के, देन यूनिवर्सिटीज के, तो उसके बाद फिर मैंने गोल्ड मेडल जीता उसमें नेशनल में, गजल में और ठुमरी में, जो कि ऑल इंडियन यूनिवर्सिटीज का होता है। तो वाह उसके बाद मैं बॉम्बे आया था मास्टर्स
करने के लिए बेसिकली बेसिकली आई डिड माय मास्टर्स इन म्यूजिक फ्रॉम मुंबई यूनिवर्सिटी. तो बस वाह, वो करते करते ही आई पार्टिसिपेटेड इन सारे गामा पा, तो बस फिर मेरी जर्नी जो 2012 शुरू में हो गई. तुमने पार्ट लिया था, हाँ राइट? जी हाँ जी हाँ जी तो एक मिनट, सारेगामापा की कहानी के पहले तुमने जब कहा कि तुमने जब शुरुआत की सीखने, तुमने तुम्हारे गुरुओं से सीखना शुरू किया, तुमने गुलाम अली साहब की आवाज सुनी और तुमको रियलाइज हुआ कि दिस इज समबडी हुम यू वांट टू बी लाइक, मेहदी हसन साहब है जिनके जिनके जगजीत गजलों को सुन साहब. के, या जगजीत साहब है उनके गजलों को सुनकर तुमको रियलाइज हुआ कि तुम्हें भी ऐसा करना है. तो तुम्हारे स्कूल और कॉलेज के दौर पे तुम कौन सा ऐसा कौन सी गजल गाते थे जिसके लिए तुमको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता था, या हर कॉम्पिटिशन में जब तुमने ये ऐसी गजल गाई तो तुमको अवार्ड्स मिलते थे या तुमको फर्स्ट प्राइज मिलता था? तो ये ऐसी एक कोई गजल हमको सुनाओ ना पहले शुरुआत में. हाँ जी हाँ जी बिल्कुल. बेसिकली एक एक मेहदी हसन साहब की गजल है जो कि मुझे बहुत ही अच्छी लगती है, और इस राग में, राग शमन में मुझे सबसे खूबसूरत कंपोजिशन भी ये लगती है जो कि अहमद फराज साहब की लिखी है. तो ये आपकी पेशे खिदमत. प्लीज रंजिश ही सही, दिल ही दुखाने के लिए रंजिश ही सही, दिल ही दुखाने के लिए रंजिश ही सही. आप ही से मुझे छोड़ के जाने के लिए रंजिश ही सही, दिल ही दुखाने के लिए रंजिश ही सही. वाह, क्या बात है. मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा तुम्हें, तुम्हारे जो हेडफोन्स है ना, तुम हेडफोन्स हाँ जी निकाल, तुम एक शांत रूम में ही बैठे हो ना, आसपास जी में हाँ कोई जी तो नहीं है ना, तो हेडफोन निकालो. क्योंकि क्या होता है कि जब तुम गा रहे हो, माइक तुम्हारे मुंह से बहुत दूर है और हारमोनियम से भी बहुत दूर है. अभी तुम्हारी आवाज ज्यादा सुनाई दे रही है कंपेयर टू विद द हेडफोन. अच्छा, थोड़ी ओके बात, ओके, चलो चलो, ये मैं एक अच्छा रिक्वेस्ट होगा. करूंगा, क्योंकि ये इतना इतनी सुंदर जगह है और मैं जानता हूँ लोग और भी सुनना चाहेंगे, और अभी जबकि तुमने हेडफोन्स निकाल दिए है तो इसका और एक पार्ट थोड़ा सा पेश करो ना, सो दैट वी कैन हियर इट डेफिनेटली प्रॉपरली विदाउट द हेडफोन्स ऑन. बिल्कुल बिल्कुल. इसका एक बहुत खूबसूरत सा शेर है, किस किस को बताएंगे जुदाई का सबब हम, किस को बताएंगे जुदाई का सबब हम, किस किस को बताएंगे जुदाई का सबब हम, तू मुझसे खफा है तो जमाने के लिए रंजिश ही सही, दिल ही दुखाने आहा, के लिए रंजिश ही सही.
क्या बात है। और बहुत अच्छा हुआ कि तुमने वो अपना माइक निकाल दिया, हेडफोन्स निकाल दिए, इतना अच्छा सुनाई दे रहा है आप। अगर आप सबको भी अच्छा लगा हो तो प्लीज थोड़ा प्यार दिखाइए जैजिम को यहाँ पे, बताइए आपको कितना अच्छा लग रहा है। मैंने देखा अभी थोड़ी देर पहले जस्सी पाजी यहाँ पे थे, उन्होंने हाँ भी जी हाँ कहा जी कि तुमने बहुत जस्सी खूब जी को गाया है। देख रहे थे। वेरी मच जस्सी पाजी, आप हो यहाँ पे, अच्छा लग रहा है आपको देखे यहाँ पे। तो आगे बढ़ते हैं। तो यू केम सारेगामा पा हुआ 2012 में, और उससे कितना बदलाव आया तुम्हारी जिंदगी में, कितना फर्क पड़ा सारेगामा पा के कारण। हाँ जी, बेसिकली डेफिनेटली सारेगामा की वजह से बहुत बहुत कुछ सीखने को मिला, क्योंकि जो जो लेजेंडरी आर्टिस्ट, चाहे शंकर जी हो, साजिद भाई, वाजिद भाई, राहुल राम जी, ये तो हमारे जजिस थे ही, और इनके अलावा जो गेस्ट जजिस आते थे, पंडित जसराज जी, पंडित विश्वमोहन भट्ट साहब, बेगम परवीन सुल्ताना जी, मतलब कितने बड़े बड़े लेजेंड्स ने आके मुझे उस शो में आशीर्वाद दिया। तो गुलाम अली खान साहब आए, तो उन्हीं के सामने उनकी उनकी गजल मैंने गाई थी। तो मतलब बहुत अच्छे अच्छे मोमेंट्स मेरे रहे थे, और जो 2-3 महीने का वो जो था टाइम, उस टाइम पे मैंने बहुत कुछ सीखा है। और डेफिनेटली सारेगामापा की वजह से मेरी जो स्ट्रगल है, मतलब जो, क्योंकि अभी भी है वो स्ट्रगल का जो पीरियड, वो तो सारी उम्र ही आपके साथ होता है। क्योंकि सारेगामापा की वजह से मुझे ये लगता है कि उसमें थोड़ी सी आसानी डेफिनेटली हुई, क्योंकि जो जो लोगों क्योंकि जो जो लोगों तक मिलना नहीं हो पाता था, उन उन सबके साथ एक रिश्ता बन गया था बहुत ही प्यारा सा, और सब लोगों ने वाह बहुत ही प्यार दिया, बहुत ही आशीर्वाद दिया। और आज आज भी मेरी, मतलब 7-8 साल के बाद भी वो रिश्ता हमारा जो है तब तक का, वो आज भी कायम है। और जब भी हम लोग पार्टीज में मिलते हैं, तो एक हम खुद उस टाइम को हमेशा बड़े याद प्यार से करते हैं, उस टाइम को हम लोग याद करते हैं। हाँ जी ब्यूटीफुल। अरे तो ये तो आप जरूर सुनाना पड़ेगा तुम्हें हम सबको, कि जब गुलाम अली साहब आए थे वहां पे, उनको क्या तुमने सुनाया सारे। जी मैं वैसे भी कहने वाला था कि तुम्हारे सारे गामा पा के एक्सपीरियंस का कोई एक गाना या कोई एक गजल पेश करो अभी, मगर तुमने अब ये कह दिया है, तो आई थिंक इससे अच्छा तो और कुछ हो ही नहीं सकता है। बिकॉज आई नो हाउ मच ही मेंट टू यू, तो उनके सामने उनकी बिल्कुल ये बताओ, हमें ये भी बताओ क्यों तुमने ये वाली स्पेसिफिक गजल क्यों चूज की। हाँ जी हाँ जी। वो बेसिकली क्या था कि गुलाम अली खान साहब के सामने ना, मतलब कुछ भी गाना, मतलब कुछ भी गाना बहुत ही मुश्किल है मेरे लिए, मतलब आम लोगों के लिए नहीं होता, क्योंकि जो उनको अपना ऐसे इंस्पिरेशन नहीं मानते, क्योंकि मैंने उनको सुन सुन के मैं बड़ा हुआ हूँ और उनका सुन सुन के मेरे अंदर वो है, लेकिन वो बहुत ही मुश्किल था मेरे लिए उस समय। मुझे याद है शंकर जी ने मुझे वही बोला कि आज खान साहब आने वाले हैं, आज बहुत तुम्हें ध्यान से और बहुत अच्छा गाना होगा, क्योंकि वही बस उन लोगों की ब्लेसिंग थी। तो मैंने और शंकर जी ने ये मिलके डिसाइड किया था, ये गजल शंकर सर को भी बहुत अच्छी लगती है, खान साहब की गाई हुई और मोहसिन साहब की लिखी हुई है आवारगी, आई थिंक ये सबकी ही फेवरेट गजलों में से एक है। तो वो मैंने उस टाइम पे गाई थी, उसके मैं दो बोल आपको जरूर सुनाता हूँ। प्लीज बड़े खुलूस से हम एतबार करते पागल दिल मेरा क्यों बुझ गया आवारगी, ये पागल दिल मेरा क्यों बुझ गया आवारगी। इस दश्त में एक शहर था, दश्त में एक शहर था, वो क्या हुआ आवारगी, क्या बात है। ये पागल दिल मेरा बुझ गया आवारगी
आहा बहुत ही सुंदर। ये देखिए आप, हरसिमरन ऑफिशियल भी है हमारे साथ अभी, और वो भी कह रहे हैं बहुत अच्छे भाई, फैंटास्टिक स्टफ। सब लोग जो अभी सुन रहे हैं उनको बहुत अच्छा लगा। और मैंने एक पिन किया था क्योंकि काफी समय से अजय पांडे जो है आपको रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर आप थोड़ा सा हमें अब के हम बिछड़े एक बार दिखा दे तो उनको अच्छा लगेगा आपकी आवाज में। हाँ जी, हाँ जी, वो भी मैं सुनाऊंगा। मैं ना भी अभी मेरे मेरे कुछ बहुत से लोग मैं देख रहा हूँ, मैं उनको जरूर एक्नॉलेज करना चाहूंगा। हाँ, हमारे प्लीज वरुण प्लीज भाई प्लीज। भी हैं, वरुण भाई भी हैं, वो भी देख रहे हैं। हमारे रूपी जी, किरण जी, मेरे मॉम, मेरे डैड, और क्या बात है, बहुत से मेरे भाई हरसिमरन जो कि बहुत अच्छे पंजाबी सिंगर भी हैं, और मतलब बहुत सारे मेरे अपने लोग मुझे देख रहे हैं। बहुत ही अच्छा लग रहा है, सबका तहे दिल से शुक्रिया। और मेहदी सिंह साहब की जहाँ तक बात है, वो एक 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 उनकी गजल है, मैं अजय जी के लिए ही, क्योंकि वो बहुत ही सैड सी गजल है जो जिसके इन्होंने किया है। तो ए, ए, एक उनकी और गजल मैं मेहदी सिंह साहब की जरूर सुनाने चाहूंगा उसकी मधुरता। प्लीज प्लीज प्लीज। आई होप कि आप उस गजल को भी पसंद करेंगे। ये आज वैसे ही ये वाली गजल आज मेरे सुबह से ही मेरे जहन में घूम रही है, तो इसको लिखा है मेरे बहुत ही प्यारे बड़े भाई हैं जनाब फरहत शहजाद साहब, उनकी ये लिखी हुई गजल है। क्या बात है, एक बस तू ही नहीं मुझसे खफा ओहो हो बैठा, एक बस तू ही नहीं मुझसे खफा हो बैठा, मैंने जो संग तरा आहा बैठा, वाह एक बस तू ही नहीं क्या बात है, मुझसे खफा हो वाह भाई क्या बात है। पूरे यहाँ पे ये देखो, मैं हाई करता और गूज बम्स जो शुरुआत में ही, तो जो नोट्स है, द लोअर नोट जिसमें तुमने शुरुआत की, जैसे तुमने गाना शुरू किया भाई, उधर पे ही मुझको गूज बम्स आने लगे, और उसके बाद भी पूरा इट वाज जस्ट फैंटास्टिक। दैट वाज रियली रियली बहुत बहुत अच्छा लगा।
थैंक यू यार ये बताओ, तो सारेगामा पा के बाद फिल्मों में एंट्री कैसे हुई? वॉज इट वेरी नेचुरल प्रोसेस? क्या तुम्हारे पास प्रोजेक्ट्स आए या तुमको भी वापस सारेगामा पा होने के बाद स्ट्रगल करना पड़ा, थोड़ा लोगों के पास जाना पड़ा, ये सब कैसे हुआ? नहीं, बेसिकली मैं थोड़ा सा इस मामले में लकी रहा हूँ, क्योंकि सारेगामापा में जब विशाल भारद्वाज जी आए थे एक बार, तो उन्होंने मुझे वहाँ पे सुना, तब वहाँ पे एक पंजाबी गाना मैंने उनको सुनाया था जो कि पाकिस्तानी गाना था, तो उन्होंने इतना प्यार उन्होंने मुझे इतना प्यार और आशीर्वाद दिया, तो वहीं से उन्होंने सुन के मुझे कुछ महीनों बाद ही उनका आ गया था फोन के मैं एक मूवी कर रहा हूँ, डेढ़ इश्किया मूवी आ रही थी, तो हम आपकी आवाज में ना, तो हाँ मुझे याद है वो पाकिस्तान जाने वाले थे, तो वो चाह रहे थे कि मैं कुछ डमी अपनी आवाज में उनके लिए गा दूं, तो उन्होंने ऐसे ही मुझे बुलाया था, तो मतलब मैंने डमी गाई अपनी, तो उसके बाद मेरा इसराइल में थे शोज में अपना चला गया बाहर, तो फिर मैं जब आया तो फिर मुझे उनके ऑफिस से आया फोन, आप एक बार आ जाइए, मैं मतलब आई थिंक दो दो ढाई महीने के बाद आया आया उनका फिर से फोन, मैं कहा हाँ जी सर, कहता यार हमने काफी लोगों से ये ट्राई किया लेकिन हमें लग रहा कि हम आपकी आवाज में ही रखने वाले हैं गाना, सो इट्स अ ब्लेसिंग, क्योंकि और पहले ही गाने में गुलजार साहब, विशाल सर, माधुरी दीक्षित जी, नसीरुद्दीन शाह साहब, मतलब जिनका मैं बचपन से ही इतना बड़ा फैन रहा हूँ, जब आपके पहले ही गाने में आ जाए तो इससे बड़ी तो कोई ब्लेसिंग ही नहीं है, बिल्कुल। तो मैंने बॉलीवुड का सिस्टम शुरू शुरू हुआ था मूवी डेढ़ इश्किया से, और मैंने आज ही थोड़ी देर पहले ही ये गाना देखा, और मेरी वाइफ जिसे विशाल भारद्वाज जी बहुत पसंद है, वो कह रही थी कि यार ये बहुत सुंदर गाना था उनका, इनफैक्ट पिछले ही हफ्ते मेरी विशाल जी और रेखा जी से भी बातें हुई थी, और आई एम अ फैन ऑफ देयर, एब्सोल्युटली अनबिलीवेबल। अभी उन्होंने खुद का एक रिकॉर्ड लेबल शुरू किया है जहाँ पे वो अपने पसंद के गाने रिलीज करना चाहते हैं, उन्होंने अभी उनका पहला गाना रिलीज किया है धूप आने दो, जिसमें गुलजार साहब ने ही लिखा है, यार ये और कुछ बेहतर हो ही नहीं सकता है कि अगर तुम्हारा पहला गाना विशाल विशाल जी के लिए हो जिसमें गुलजार साहब के शब्द हो, दैट्स एब्सोल्युटली फैंटास्टिक, तो प्लीज थोड़ा सा सबको सुना दो गाना वो रिलीज किया का। वो बहुत अच्छा एक बेसिकली वो कव्वाली नुमा वो था बॉलीवुड टाइप, तो बहुत अच्छा वो गाना था, मैं जरूर सुनाऊंगा। वाह दिल का दिया सब भर जला तेरे लिए ओ पिया, जाते हुए कह के गया यार दीदार दीदार, दिल तो दिया है जान भी दे दे और नजराना क्या होगा, हो लो को छूके लौटाया वो परवाना क्या होगा, क्या होगा क्या होगा क्या होगा, क्या क्या जी क्या क्या जी क्या होगा, क्या होगा क्या होगा क्या होगा, क्या क्या जी क्या क्या जी क्या होगा, सर पे फलक है फलक पे सितारे, हमने तो देखे हैं आंखों से सारे, कतरा के अब हमसे क्या होगा, क्या होगा क्या होगा क्या होगा, क्या होगा क्या होगा क्या होगा, क्या क्या जी क्या क्या जी क्या होगा। वाह बहुत खूब बहुत खूब बहुत ही अच्छा था, और ये देखो एक बहुत अच्छा कॉम्प्लीमेंट आया तुम्हें, कह रहे हैं कि मालूम नहीं है वो सारेगामा फैन के दिनों से तुम्हारे फैन है, गिटार बॉलीवुड जो है यहाँ पे, और कह रहे हैं हमारे सिंगिंग के ज्यादा बड़े फैन है या हारमोनियम प्लेइंग के बड़े फैन है उन्हें समझ में नहीं आ रहा है, और यहाँ पे देखो किरण जो है वो कह रही है कि
प्लीज जसविंदर नरूला मैम को भी आपके साथ लाइव लाना, और उनकी उनका नाम अभी उन्होंने जिक्र किया है तो मैंने सोचा पूछूंगा। अभी थोड़े दिन पहले ही तुमने तुम्हारे इंस्टाग्राम पे उनके साथ कुछ तुम्हारे गाड़ी में बैठ के कुछ गाना कुछ गाया हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी था, मतलब वो उसके बारे में थोड़ा बताओ सबको, सब जानना चाहेंगे आई एम श्योर। नहीं, बेसिकली क्या है, जसविंदर मैम के साथ मेरा जो रिश्ता है वो बहुत ही, मतलब वो मुझे अपना बेटा ही मानती हैं, उन्होंने मुझे अपना बेटा ही बनाया है। तो मतलब मेरा जो कुछ फैमिलीज हैं यहाँ पे बॉम्बे में, जो कि मेरे अपनी फैमिलीज हैं, उनमें से वो है जसविंदर मैम की फैमिली है। जब भी कुछ भी होता है, मैं मैम को हमेशा याद करता हूँ, वो बहुत ही प्यार करती हैं। बस ये है कि वो जो ऐसे ही मानसून का था टाइम और बारिश हो रही थी, हम ऐसे ही घूम रहे थे मैं और वरुण भाई साथ में, तो बेसिकली वो उसका जो श्रेय है वो वरुण भाई को ही जाता है, क्योंकि उन्होंने उनके जहन में वो आइडिया आया था कि आप दोस्त सिंगर साथ में बैठे हो तो क्यों ना कुछ मौसम के हिसाब का कुछ ना कुछ गाया। तो फिर एक गजल जो कि गुलाम अली खान साहब और आशा जी की गाई हुई है, तो वो हमारे जहन में, तो वो हमने ऐसे ही उसको गाया, तो बहुत उसको भी लोगों ने प्यार किया है जी। तो अगर आपको सुनना है क्या हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, तो अभी जाके जैजन को इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, और थोड़ा थोड़ा नीचे जाओगे तो ये कितने 4 दिन, 6th of July को, यानी 10 दिन पहले ये पोस्ट किया है जैजन ने, तो जरूर सुनना। बहुत ही सुंदर सा ये छोटा सा लाइव परफॉर्मेंस है, जो जैसे आपने कहा वरुण भाई तुम्हारे बैठे थे पीछे, राइट, उन्होंने कैप्चर किया फोन पे। हाँ जी बिल्कुल, वो भी अभी देख भी रहे हैं आई थिंक हमें, तो आई थिंक ही क्या बात मस्ट बी है, हैप्पी टू सी दिस, कि जो चीज उन्होंने, जो मोमेंट उन्होंने कैप्चर किया, उसकी अलग से बात बात भी हो रही है, तो इट्स बिग थिंग ये। बिल्कुल सर, तो हाँ जी, तो बाकी यही कि जसविंदर जी को हम सब ने बचपन से ही हम उनको सुनते आ रहे हैं, एंड शी इज ए लेजेंडरी सिंगर, कोई शक ही नहीं है। और आई एम बिल्कुल सो ब्लेस्ड एंड हैप्पी के वो मुझे बहुत प्यार करती हैं, और हमारा एक, शी इज अ पार्ट ऑफ माई फैमिली। हाँ जी I would be honored to have her on the show and talk to her about her life and her journey. जी कभी जरूर बिल्कुल, बात शी करना विल लव चाहूंगा टू, शी विल डेफिनेटली मैं लव तुमको। टू। यार एक, अगर मैं पूरी तरह एक वेस्टर्न सिंगर हूँ, बट आई लव इंडियन म्यूजिक, आई लव गजल्स। एक सबसे मेरा खुशकिस्मत मोमेंट था जब मैंने जगजीत जी का लास्ट कॉन्सर्ट एक मुंबई में मैंने होस्ट किया था। मैं तब रेडियो जॉकी अच्छा रहा करता था, और मेरा एक शो था जिसका नाम था वन मुंबई वन म्यूजिक। तो उस शो के बैनर के नाम के अंडर षणमुखानंद हॉल में उनका लास्ट परफॉर्मेंस था। उसके बाद उनका गुलाम अली साहब के साथ ही एक परफॉर्मेंस होने का था, पर तब वो हॉस्पिटलाइज हो गए थे। उसके पहले उनका जो फाइनल परफॉर्मेंस मुंबई में था वो मैंने होस्ट किया था, मैंने उनके साथ पूरा दिन क्या बिताया बात, था। इट वॉज अ फेनोमिनल फेनोमिनल मोमेंट। लाइक मैंने उनको, लाइक मैं लिटरली 10 फीट दूर था और वो वहां पे स्टेज पे बैठे थे और वो गा रहे थे, मैं बैक स्टेज खड़ा होके वो सुन रहा था। वन ऑफ द मोस्ट अनबिलीवेबल एक्सपीरियंसेस ऑफ माई लाइफ। तो मैं पूछा चाहूंगा यार, डेफिनेटली जगजीत का कोई अगर गजल हो जो तुम्हें बहुत अच्छा डेफिनेटली लगता डेफिनेटली। सुनाओ मैं ना हमें। जगजीत साहब का तो, मैं तो भाई मतलब उनका, मैं एज ए कंपोजर, एज ए सिंगर, तो उनकी आवाज में जो सोज है वो तो हम सब लोग उसका, और जो एज एज एन अरेंजर उनसे बहुत कुछ सीखने के लिए, हम सबके लिए, जो भी मतलब म्यूजिक प्रोड्यूस भी करते हैं, जो लोग म्यूजिक अरेंज करते हैं, उन्होंने जिस हिसाब से म्यूजिक को अरेंज किया है वो और किसी भी गजल सिंगर ने नहीं किया है, तो उनका ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। इसलिए आज अगर गजल घर घर में है तो उसमें जगजीत सिंह जी का योगदान सबसे ज्यादा है, इस बात में कोई 100 शक नहीं। परसेंट तो बिल्कुल जगजीत साहब की एक बहुत प्यारी सी गजल है, वो मैं जरूर सुनना चाहूंगा। निदा फाजली साहब की लिखी हुई यह गजल है। वाह। दो और दो का जोड़ हमेशा चार कहाँ होता है, दो और दो का जोड़ हमेशा आहा चार कहाँ होता है, सोच समझ वालों को थोड़ी नादानी दे मौला, क्या बात है, गरज बरस
प्यासी धरती पर फिर पानी दे मौला, चिड़ियों को दाने बच्चों को गुड़ धानी दे मौला, गरज बरस प्यासी धरती पर फिर पानी दे मौला। वाह जी साहब का तो, और एक एक सॉरी एक और उनकी गजल मैं जरूर गाना चाहूंगा। प्लीज प्लीज यार माफी मत मांगो गाओ। उनसे नजरें क्या मिली, रोशन फिजाएं हो गई। आहा ला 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 ला। उनसे नजरें क्या मिली, रोशन फिजाएं हो गई। आज जाना प्यार की जादूगरी क्या चीज है, आज जाना प्यार की जादूगरी क्या चीज है। इश्क कीजे फिर समझिए, इश्क कीजे फिर समझिए, जिंदगी क्या चीज है। होश वालों को खबर क्या, बेखुदी क्या चीज है। वाह ये मेरे लिए बहुत एक फेवरेट गजल है, तो तुमने यार मेरा भी इनएडवर्टेंटली मेरे लिए एक मेरी फेवरेट गजल सुना दी तुमने मुझे। यार मुझे मैं जब सुनता हूँ ना गजलें तब मुझे रियलाइज होता है कि यार ये इतना इतना सुंदर आर्ट फॉर्म है हमारे देश का, एंड आई वॉन्ट टू गो डीपर इन टू दैट। जैसे मैंने कहा मैंने जितने बारीकी से तुमने जैसे गजलें सुनी है वैसे ही मैंने इंग्लिश म्यूजिक सुना है। कभी कभी लगता है कि उस एज में जब मैं इंग्लिश म्यूजिक में घुसा अगर मैं इंडियन म्यूजिक में घुसता तो यार कितना अलग मेरा लाइफ टर्न आउट होता। बट आई एम सो हैप्पी दैट यू आर सो डीपली इनटू इट, और मैं जरूर चाहूंगा कि यार हम बाद में भी बातें करते रहे और तुम मेरी ये जो गजलों की जो जर्नी है उसमें मुझे थोड़ा गाइड करो, मुझे बताओ क्या सुनना चाहिए क्या नहीं। मेरी वाइफ बहुत बड़ी फैन है गजलों की तो उनके कारण मेरा थोड़ा सुनना होता है घर पे, बिकॉज शी इज अ बिग जगजीत तो उनके कारण मैंने काफी सारा सुना है। दिस इज लाइक आई सेड वन ऑफ माय फेवरेट्स व्हिच आई डिस्कवर्ड थैंक्स टू माय वाइफ। बट मैं जरूर चाहूंगा कि तुमसे और सीखूं और भी गजलें जो मैंने जनरली सुनी नहीं हो उनके बारे में भी मैं तुमसे और सीखना चाहूंगा और सुनना चाहूंगा। पर अब और एक बात करना चाहूंगा, वन ऑफ द सॉन्ग्स ऑफ दैट यू सांग फॉर अमित त्रिवेदी जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, मन मजिया, अमित त्रिवेदी के साथ काम करने में कैसे लगा तुम्हें, हाउ वाज दैट होल एक्सपीरियंस? बहुत मतलब मुझे याद है जब देवडी मूवी का म्यूजिक मैंने पहली बार सुना था जो उनकी फर्स्ट मूवी थी अमित भाई की, तो मुझे ऐसा हुआ है कि ऐसा इतना एक्सपेरिमेंटल म्यूजिक और इतनी अच्छी कंपोजिशन, बहुत मतलब मुझे एज ए म्यूजिशियन बड़ी खुशी हुई थी। मतलब एक होता है ना किसी का म्यूजिक सुन के आपको खुशी होती है, तो तभी मेरा तब से ही था मन के कभी ऐसा आई टर्न कि मैं अमित भाई के साथ मैं काम करूँ। और I'm so fortunate and I'm so lucky के जब उनके ऑफिस से मुझे फोन आया कि हम एक बार आपकी, हाँ मेरा मैं उसके पीछे पीछे थोड़ी सी एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी ये है कहानी कि एक मेरा गाना था बिस्मिल्ला जो कि पंजाबी एक गाना मैंने कुछ साल पहले लॉन्च किया था और उस गाने को लोगों ने बहुत ही प्यार दिया था और पंजाब में तो खास तौर पे वो गाना बहुत ही ज़्यादा लोगों ने सुना था। और जब वो गाना अमित भाई ने सुना सबसे पहले तब मुझे उनके ऑफिस से आया फोन कि हम आपका ये गाना सुन रहे हैं तो हमारे पास कुछ एक कॉम्पोजिशन है, तो वो था गाना ग्रे वाला शेड। तो हम ये चाहेंगे एक बार आपकी आवाज में हम टेस्ट करना चाहते हैं, वही जैसे आपको पता कि जो एक सिस्टम होता है इस इंडस्ट्री का। तो मैं बड़ी खुशी खुशी गया, तो मतलब मुझे आज भी याद है कि कितना फास्ट फास्ट और कितना प्यारे से माहौल में बड़े ही पॉजिटिव
तरीके से वो गाना हुआ, और जैसे ही मैंने गाया, मैंने अमित भाई को बोला भी, मैं कह केसर मेरे जहन में कुछ और भी आ रहा है, कुछ और इंटरेस्टिंग इम्प्रोवाइजेशंस आ रही है, वो आ रहा है, कहते मुझे जो चाहिए मुझे मिल चुका है, मतलब अभी अभी तुम कुछ मर्जी करते रहो, अभी मुझे जो चाहिए मैंने रख लिया अपने सिस्टम पे, अभी कल तुम फिर से आने वाले हो, फिर उन्हें मुझे वही बोला कल, कहते इतना वो मत करो, कल तुम फिर से आने वाले हो, कल एक और गाना भी तुम गाने वाले हैं, तो मतलब क्या बात सर है, ब्लेसिंग के मतलब एक गाना मैं गा रहा हूँ, और वहीं पे वो मुझे बोल रहे कि मैं तुम्हें एक और गाना भी मैं दे रहा हूँ। सो द सेकंड सॉन्ग फैंटास्टिक। वाज चोंच लड़ियां, विच आई सैंग विद हर्षदीप। आई थिंक द बोथ सॉन्ग आई सैंग विद हर्षदीप, एंड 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 आई एम सो थैंकफुल टू अनुराग कश्यप जी एंड शैली जी, जिन लोगों ने ये मतलब इस टीम ने ये डिसाइड किया कि ये गाने उन्होंने मेरी ही आवाज में रखे, क्योंकि मुझे बहुत ही मतलब ये नहीं कि ये गाने अगर मैंने नहीं भी गाए होते तो भी ये गाने मेरे फेवरेट्स में ही होते। बिल्कुल नहीं, और दोनों गाने बहुत ही इंटरेस्टिंग है, स्पेशली ग्रे वाला शेड। इतना कंपेयर टू एवरीथिंग दैट आई हैव हर्ड फ्रॉम यू, ये थोड़ा अलग सा गाना है, टिपिकल बहुत अमित अलग। त्रिवेदी। वो अमित त्रिवेदी मेरे ख्याल से पिछले ये दो, मे बी एटलीस्ट इन द लास्ट 10 to 15 years, आई वुड से इज वन ऑफ द फाइनेस्ट म्यूजिक कंपोजर्स ऑफ आर कंट्री। कुछ कुछ ना कुछ हर बार अलग उन्होंने दिया है हमें एज म्यूजिक लवर्स, एंड इट्स फेनोमिनल दैट ही गॉट यू टू सिंग दिस सॉन्ग। आई थिंक थोड़ा इंटरनेट इश्यू हो रहा है, मैं बातें करते रह रहा हूँ, होपफुली जैजम विल ज्वाइन मी बैक अगेन वेरी सुन। आई कैन सी तेजश्री हियर हु सेज शी लव्स बोथ द सॉन्ग्स, आई लव बोथ द सॉन्ग्स टू, एंड आई एम होपिंग दैट आई कैन गेट जैजम टू कम बैक ऑन एंड सिंग अस वन ऑफ दोज टू सॉन्ग्स एटलीस्ट, आइडियली ग्रे वाला शेड। आई डोंट नो वॉट इज हैपनिंग विथ जैजम्स इंटरनेट। यू गाइज आर एंजॉइंग दिस शो राइट नाउ, जैजम हैज लेफ्ट, लेट मी सी इफ आई कैन एड हिम ऑन अगेन। कहाँ हो भाई? अरे इंटरनेट ही चला गया उनका लगता है। एनी हाउ वी विल एड हिम वंस ही कम्स बैक ऑन, आई एम श्योर ही इज जस्ट रिकनेक्टिंग राइट नाउ। लेट मी नो व्हाट यू फेल्ट अबाउट दिस शो, दिस विल गो अप ऑन द यूट्यूब चैनल ऑफ द एमजे शो। उसके डिस्क्रिप्शन में आपको मैं जाजिम के यूट्यूब चैनल का भी लिंक दूंगा, जरूर जाके दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, ताकि वेन एवर आई पुट अप न्यू कॉन्टेंट यू कैन चेक इट आउट। जैसे जाजिम से मैं बात कर रहा था, आई हैड द प्लेजर ऑफ चैटिंग विथ रेखा जी एंड विशाल जी अबाउट द न्यू सॉन्ग लास्ट वीक फॉर इंस्टेंट बॉलीवुड, तो वो भी जरूर देखिए, इंस्टेंट बॉलीवुड के IGTV में आपको देखने को मिलेगा। पर अब कोशिश करते हैं वापस एक बार जैजम को यहाँ पे ले लेके आए, क्योंकि मुझे नॉट ओनली डिड आई वांट टू टॉक अबाउट ग्रे वाला शेड, बट आई आल्सो वांट टू टॉक अबाउट हिज न्यू सॉन्ग व्हिच इज कॉल्ड बेरंग, इफ आई रिमेम्बर करेक्टली। होपिंग, हाँ बेरंग, बिल्कुल बेरंग है उस गाने का नाम। अगेन इट इज ऑन द यूट्यूब चैनल, देखो मैं आपको घुमा के दिखाता हूँ यहाँ पे, दैट इज जैजम्स यूट्यूब चैनल, इट्स कॉल्ड जैजम प्रोडक्शंस। आप जैजम शर्मा ढूंढेंगे तो भी आई एम श्योर यूल बी एबल टू फाइंड इट। प्लीज गो सब्सक्राइब टू इट एंड लिसन टू द अमेजिंग सॉन्ग्स दैट ही हैज। आई थिंक आई लव व्हाट रूपी सच इज सेइंग, जैजम इज द फ्यूचर ऑफ गजल, सो प्राउड ऑफ हिज वर्क। आई कंप्लीटली अग्री, आई थॉट एवरीथिंग दैट ही सैंग टुडे वाज स्पेक्टेक्युलर, एंड इवन इफ आई कांट एड हिम ऑन राइट नाउ, मैं आप सबको प्रॉमिस करता हूँ कि मैं जैजम को वापस कभी एमजे शो पे लेकर आऊंगा, और मैं जरूर और कुछ सुनना चाहूंगा जैजम से। सो कीप शोइंग ऑल द लव दैट यू हैव फॉर जैजम टू। अरे ये देखो आ गया है जैजम वापस, लेट मी गेट हिम ऑन, क्योंकि वो अजीब सा एंडिंग होता अगर ही जस्ट लेफ्ट द कॉन्वर्सेशन मिड वे, क्योंकि हमारी बातें अच्छी चल रही थी। जैजम वापस आने के लिए शुक्रिया, वहां पे कुछ इंटरनेट इशू हो गया था क्या? हाँ जी, हाँ जी, आई थिंक कुछ इंटरनेट का कुछ थोड़ा सा इशू आ गया था, आई थिंक। मैंने कहा अरे कुछ नहीं, तो वापस आके एटलीस्ट सही तरीके से टाटा बाय बाय तो हो जाए, ऐसे सडनली तुम गुम हो गए वो देख के मुझे अच्छा नहीं लगा, बट आई एम ग्लैड यू आर बैक। तो हम बात कर रहे थे ग्रे वाला शेड की, और मैं जानता हूँ इवन इफ यू डोंट हैव योर हारमोनियम अराउंड यू, सारे लोग जो अभी है वहां पे जरूर सुनना, ले आए हो हारमोनियम, दो और फिर हम बेरंग के बारे में बात करके आज का ये सेशन खत्म करेंगे। कोई बात नहीं, सेटअप हो रहा है, आपको बिहाइंड द सीन भी बातें देखने को मिलती है आजकल एमजे शो पर, क्योंकि ये सब कुछ लाइव हो रहा है आपके लिए, दिस इज अ वेरी यूनिक एक्सपीरियंस। बाय द वे आप सबको बता दूं, आज आई मीन आज के इस एपिसोड के साथ जैजम इज द 131st गेस्ट इन द लॉकडाउन सीजन ऑफ द एमजे शो, जो मैंने 30 मार्च को शुरू किया था, तो 30 मार्च से लेके आज जो है 16 जुलाई, इतने दिनों में आज जैजम इज माय 131st गेस्ट। सो थैंक यू वेरी मच जैजम कि आज तुमने ज्वाइन किया है,
and I've enjoyed everything that you have sung today. So thank you very much for all your fantastic performance today. Thank you so, so much. काला ना सफेद है, काला ना सफेद है, इश्क दा रंग यारा ग्रे वाला शेड। जमाना है बदला, मोहब्बत भी बदली, किसे पिटे वर्जन मारो अपडे। ओ इश्क नजरिया, नजरिया बदले ने रोमां से दिते बने, इश्क नजरिया, नजरिया कहंदे ने नूं चुल्फे बने, इश्क नजरिया, नजरिया इश्क नजरिया। गलतियां जे हो भी जान तभी बोलन दी लोड नहीं, सोना होवे प्यार तभी। उभरेंगे रंग सभी, सोना होवे प्यार तभी। लॉजिक ना समझ पाती, तसली ना एनू आंदी, तसली ना एनू आंदी। खुरदरा सा क्रेज है, खुरदरा सा क्रेज है, इश्के दा मूड यारा थोड़ा अंग्रेज। इश्क नजरिया, नजरिया बदले ले रोमांस दे तेवरे, इश्क नजरिया, नजरिया कहंदे ने नूं चुल्फे वरे, इश्क नजरिया, नजरिया इश्क नजरिया। कुश्तियां मिठियां हो जाए जब ही, फ्लेवर आ जाए जब ही, सोना होवे प्यार तभी। उभरेंगे रंग सभी, ग्रे वाला शे, ग्रे वाला शे। वाह क्या बात है भाई, क्या बात है, absolutely fantastic, बहुत ही सुंदर गाया यार। मैं इस गाने के जब जब मैंने इसके लिरिक्स पढ़े तभी मैंने सोचा यार क्या शानदार शुरुआत की ही चार जो लाइनें लिखी है, क्या जबरदस्त। काला ना सफेद, इश्क द रंग यारा, ग्रे वाला शेड, क्या बात है। ग्रे वाला शेड, शली सर को इसका सारा जो क्रेडिट है वो हमारे शली पाजी को जाता है, जिन्होंने इतना अलग सा लिखा है, बहुत ही प्यारा उन्होंने लिखा है। तो हम मतलब मुझे तो उनकी शायरी बहुत अलग और बहुत अच्छी लगती है, हमेशा जब भी वो लिखते हैं कुछ डिफरेंट ही होता है वो, हमेशा ही। बिल्कुल, कितना अच्छा, इट्स अ सच अ ब्यूटीफुल टर्न ऑफ फ्रेज, यू नो कि द वे यू लुक एट लव, इट्स नॉट ब्लैक और व्हाइट, इट्स शेड ऑफ ग्रे, इट्स जस्ट ब्यूटीफुल। कि बोलते बोलते बोल देते हैं, पर गाने में इसको डालना बहुत ही सुंदर सा किया है अमित त्रिवेदी ने भी और टेली साहब ने भी, तो दैट वाज फैंटास्टिक। अब बात करते हैं तुम्हारे लेटेस्ट रिलीज के बारे में, जो तुमने अभी तुम्हारे यूट्यूब चैनल पे अभी थोड़े दिनों पहले ही रिलीज किया ना तुमने, बेरंग। बेरंग मैं ना बेसिकली क्या, अभी मैंने अपना ही चैनल ओपन किया हुआ, अपना ही जैजिम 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 प्रोडक्शंस के नाम से। तो वो मेरी सोच, हाँ तो वो मेरी सोच हमेशा से ही रहती है, क्योंकि मतलब किसी रैकेट लेबल की तरफ झांकने की बजाय किसी की कोई आपको दे चांस। आजकल तो इतना अच्छा हो गया है सब कुछ कि आप खुद ही अपना म्यूजिक खुद बनाओ, खुद उसका शूट करो और खुद ही सब कुछ अपने लेवल पे अगर आप कर सकते हैं, तो अगर कोई आपको बुलाता है अपने पास तो ये बहुत अच्छा है। अगर कोई अगर नहीं भी
कोई देख रहा आपकी तरफ, क्योंकि मेरा जो म्यूजिक है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि जो मेरी गजलें हैं या जो मेरा है वो इट्स नॉट वेरी, मतलब जो जैसे गाने आजकल हमारी मार्केट में चाहिए, क्योंकि जब मैं इन रिकॉर्ड लेबल्स के पास जाता भी हूँ तो मुझे यही सुनने को हमेशा मिलता आ रहा है इतने सालों से कि गजल मत गाओ, कुछ और सुनाओ कुछ और सुनाओ। तो मुझे लगता है, मैं कह नहीं यार ऐसे तो फिर मैं जो चीज़ अपनी लाइफ में करना चाहता हूँ वो मैं कर ही नहीं पाऊंगा। तो बस यही, तो यही करने के लिए मैंने अपना ही ये, तो इसमें मेरी कोशिश है कि हर महीने बाद, हर डेढ़ महीने के बाद एक अच्छी सी गजल, कोई एक अच्छी सी शायरी, विच शुड बी लाइक रिच पोएट्री एंड सोलफुल म्यूजिक, हम करने की कोशिश कर रहे हैं। सिर्फ मेरा ही नहीं, और भी जो भी लोग अच्छी गजलें गा रहे हैं, हम उनका भी काफी कुछ इस चैनल के साथ हम लॉन्च कर रहे हैं। तो हाँ, बेरंग के लिए मेरे एक बहुत प्यारे भाई हैं, पार्थिव हरियाणी भाई, जो कि मुरारी बापू जी बहुत बड़े सेंट हैं हमारे इंडिया के, उनके बेटे हैं वो, उनके फर्जंद हैं, और मेरा बहुत ही प्यार है उनके साथ। तो ये कंपोजिशन उन्होंने मेरे साथ शेयर की थी, ये उन्होंने खुद ही लिखा भी उन्होंने है। तो उन्होंने एक ढांचा बना के जब उन्होंने मुझे भेजा था तो मुझे इतना खूबसूरत लगा, बड़ा इमोशंस थे उनके, और जिस हिसाब से उन्होंने मुझे ओवरऑल ये भेजा तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो ये मैंने बनाया गाना, तो बस कोशिश मतलब वही है, जब भी किसी रिकॉर्ड लेबल के पास जाते हैं तो एक ही बात आती है सामने कि गजल को छोड़ के आप कुछ मर्जी ले आओ, हम सब कुछ लॉन्च कर देंगे। तो इसलिए मैंने सोचा कि नहीं, बट मुझे उनको देख के अपने आप को चेंज नहीं करना है। ऊपर वाले ने मुझे जिस चीज के लिए बनाया है मुझे उसी पे ध्यान देना है। तो आई एम सो हैप्पी के लोग मेरे चैनल को भी और मेरी गजलों, मतलब अभी कुछ टाइम पहले मैंने एक तस्वुर की थी जो कि पूर्व बयान भाई और गायत्री के साथ की थी, अभी बेरंग, अभी और भी बहुत सारी गजलें, मतलब 20-25 गजलें मेरी तैयार हैं जो कि मेरी ओरिजिनल्स हैं। तो आई एम श्योर के लोग उनको भी बहुत प्यार देंगे, जरूर देंगे। और मैं वापस एक बार सबको कहना चाहता हूँ, देखो आपने देखा होगा जब मैंने आपको टर्न करके दिखाया, मैंने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया है जाजिम प्रोडक्शंस को, आप भी जाए सब्सक्राइब करें, और आपके जितने भी दोस्त हैं, जितने भी रिश्तेदार हैं, जितने भी आपके फेवरेट लोग हैं जिनको गजलें अच्छी लगती है, उनको जरूर जाजिम के यूट्यूब चैनल तक ले जाए और उनको कहें कि भाई आप भी सब्सक्राइब करें, आप भी वो बेल आइकन दबाए ताकि जब नया गाना या नई गजल आ जाए तो आपको इमीडिएटली मालूम पड़ेगा, आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप जरूर उसे सुने और उसको शेयर करें। तो थोड़ा सा ये भी हमें सुना दो यार, बेरंग भी हमें सुना दो। जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल, और मैं बेरंग भी बिल्कुल मैं सुनाना चाहूंगा थोड़ी सी। बेरंग सी है जिंदगी में कोई रंग भर दे, बेरंग सी है जिंदगी में कोई रंग भर दे, यादें दे मौजे इश्क, यादें दे मौजे इश्क, फना कर दे, बेरंग सी है जिंदगी। क्या बात है, मैंने सोचा कि rather than just seeing my smiling face, मैं आपको उनका थोड़ा वीडियो भी दिखा दूं, which is why I turned the screen around. You got to see a little bit of the very beautifully shot video for Berang. पूरा वीडियो जाइए YouTube पे, just search for Jasmine Sharma, उसका चैनल तो मिल ही जाएगा, सब्सक्राइब करो और जरूर ये सुनो, बहुत ही खूबसूरत सा वीडियो बनाया है और गाना देखने को भी अच्छा लगेगा आपको और सुनने को भी अच्छा लगेगा आपको। सो थैंक यू सो मच भाई, आज आए हो तो मेरे शो पर, बहुत अच्छा लगा तुमसे बात करके। यार एक रिक्वेस्ट थी, किसी ने थोड़ी देर पहले दी थी और मैंने सोचा कि इसके साथ अगर आज का सेशन खत्म करें तो बहुत मजा आएगा। जगजीत जी की रिक्वेस्ट थी, झुकी झुकी सी नजर, कैन वी एंड आवर सेशन टुडे विद दैट? और बाय द वे बिफोर यू स्टार्ट सिंगिंग, तुम्हारे सब सारे जो फैंस हैं उनको कुछ मैसेज देना चाहोगे? क्योंकि मैं चाहता हूं कि इस गाने के बाद वी विल रैप अप द शो, सो तुम्हारे सारे जो फैंस हैं, इतने सारे लोग जो देख रहे हैं तुम्हें, जो इतना प्यार दे रहे हैं तुमको शुरुआत से, उनको कुछ कहना चाहोगे? हां जी, बस मैं उनको यही कहना चाहूंगा कि मतलब
मैसेज तो क्या है, बस जो भी लोग म्यूजिशियंस हैं, जो भी आर्टिस्ट हैं, आप लोग मतलब प्लीज अच्छा अच्छा संगीत सुने, अच्छे अच्छे आर्टिस्टों को आगे आगे लेके आए, क्योंकि ये मुझे ऐसे लगता है कि वी आर रिच बिकॉज ऑफ अवर कल्चर। अगर हमारा कल्चर जैसे क्लासिकल म्यूजिक है या गजल है या सेमी क्लासिकल म्यूजिक है, ये भी हमारे कल्चर का ही हिस्सा है, तो ये जो हमारा यूथ है, ये मुझे देख के थोड़ा सा वो होता है कि वो थोड़ा सा इस चीज से थोड़ा सा अपने आप को कनेक्ट नहीं कर पा रहा है। तो बस यही मतलब मेरी तो लाइफ का एम ही ये है कि मुझे यूथ के पास गजल लेके जानी है, जैसे भी हो, और जैसे जो भी भाषा उनको समझ आती है उसी भाषा में, जो म्यूजिक उनको अच्छा लगता है वैसे म्यूजिक में, क्योंकि गजल जो है वो एक पोएट्री है। बस यही है कि आप लोग अच्छा संगीत सुने, अच्छे सिंगर्स को आगे लेके आए, क्योंकि डेफिनेटली क्योंकि अगर अच्छे अच्छे लोग आगे आएंगे अच्छे, तो फिर बड़ा एक ओवरऑल जो म्यूजिक का माहौल होगा वो बहुत ही सुरीला हो जाएगा, जैसे पहले हुआ करता था। तो ऐसा नहीं है कि अच्छे लोग नहीं हैं, बहुत अच्छे लोग हैं अभी भी, लेकिन बस आप उनको आगे लेके आइए वो जहाँ पे भी वो बैठे हैं, क्योंकि क्योंकि वो कई लोगों को ये नहीं पता लगता कि वो आगे आए कैसे, क्योंकि आजकल तो चलो ये थैंक्स टू सोशल मीडिया, इसकी वजह से बहुत बहुत कुछ हो रहा है, बहुत सारे लोग आगे आ रहे हैं, लेकिन फिर भी आप भी ये कोशिश करें। और जो भी थोड़ा सा रिक्वेस्ट उनसे है, जो भी म्यूजिक फील्ड में आना चाहते हैं, कि आप प्लीज सीखिए आजकल ये चीज बहुत ही मुझे वो लगती है, आज सीखने के अलावा मतलब म्यूजिक रियाज के अलावा और संगीत सीखने के अलावा सब कुछ हो रहा है, मतलब जो मेन चीजें हैं, मार्केटिंग का सब कुछ पता है सबको, मार्केटिंग का पता है सबको, वो पता है मतलब मैनेजर्स भी हमने रखने हैं, सब कुछ पता है कि ऐसे ऐसे होता है ना, बट सीख नहीं है। जो बेसिकली जो बेसिक चीज है, जो भी आपके आसपास कोई उस्ताद होंगे आपके शहर में, उनसे बेसिक तालीम जरूर लीजिए, क्योंकि हमारा जो रूट है वो इंडियन क्लासिकल म्यूजिक ही है, इसी से जो whether you want to sing ghazals, bhajan, thumri, bollywood, जो भी गाना वो गाए, लेकिन क्लासिकल म्यूजिक जरूर सीखिए, ये मैं सबसे ही बोलता हूँ हमेशा। तो यही एक आप सबसे रिक्वेस्ट है। तो झुकी झुकी की फरमाइश है, मेरे जहन में एक और भी आ रही थी चीज, क्योंकि जैसे हर मेरे कॉन्सर्ट का भी जो होता है, मैं जो लास्ट एंड होता है वो मैं भैरवी से करता हूँ, तो जो एक तो ये एक प्रथा सी मानी जाती है हमारे संगीत में, क्योंकि भैरवी एक संपूर्ण राग है जिसमें 12 के 12 सुर इस पे लगते हैं। तो एक गाना, हाँ बिल्कुल, मैं वो गाना सुनाता हूँ जो गाने की बदौलत मुझे मनमर्जिया के गाने में मिले थे, तो बिस्मिल्लाह जो जिसका मैं जिक्र भी कर रहा था, तो वो गाना आप सबके लिए। जिंदना ने कर जांगा, ओ जिंदना ने कर जांगा, लोकी कहंदे छड़ माही, जे मैं छड़िया ते मर जांगा, ओ माड़ा है ते माड़ा सही यार जोए, कुछ भी सही हो साड़ा प्यार जोए, माड़ा है ते माड़ा सही यार जोए, कुछ भी सही हो साड़ा प्यार जोए, क्यों माये दा क्यों ढोले दा, गिला कराऊ मैं ता लखवारी बिस्मिल्ला करा, बिस्मिल्ला करा, बिस्मिल्ला करा, गरे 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 रे सा दा रे ग गरे गरे रे सा सा रे ग म ग ब ब ग ब ता रे गरे रे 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 सा दा म म ग म ग म ग गरे गरे रे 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 सा रे ग गरे सा नि सा सा रे ग गरे म म ग ब ब ग ब ता नि दा म गरे सा सा रे ग गरे सा नि सा ग गरे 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 रे रे नि नि दा ब ता सा सा रे ग गरे सा नि सा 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 रे ग गरे म म ग ब ब ग ब ता म गरे सा सा रे ग गरे रे सा का रे मेरे नी पढ़ा सा बिस्मिल्ला करा, वाह ब्यूटीफुल, बहुत ही सुंदर। एंड वंस अगेन आप सबका तहे दिल से शुक्रिया, जो भी लोग जुड़े हुए हैं, और मैं मिनी का भी थैंक्स करना चाहता हूँ जिन्होंने हम दोनों को आपस में कनेक्ट करवाया है आज के लिए। मिनी
भारद्वाज का भी, और भी सब लोग जो भी लोग जुड़े हैं, आपने गजलें सुनी हैं, इतना प्यार दिया है, और शुक्रिया, थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी मच जाजिम। और अभी इंस्टाग्राम हमें बता रहा है कि हमारे पास 15 सेकंड बाकी है, तो आज के लिए बस इतना ही समय है इस एपिसोड ऑफ एमजे शो के लिए। दैट इज जाजिम शर्मा, मेरा नाम मिहिर जोशी है, मिलते हैं जल्द ही। सब्सक्राइब करिए दी एमजे शो पर, और बहुत सारे अच्छे इंटरव्यू देखिए। टेक केयर, सी यू, बाय।